जय हिंद दोस्तों। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं कॉफी विद सुमी जैन, बट मेजरली विद मेजर जनरल अश्विनी सिवैत जी। सर, जय हिंद एंड थैंक यू सो मच। जय हिंद सुबह। सर, हमारा पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान अब उसने भी एक प्रधानमंत्री चूज कर लिया है। टेम्पररी प्रधानमंत्री से शायद परमानेंट 1-2 महीने के लिए प्रधानमंत्री बना दिया गया है। और उसने आकर भी वही काम किया जिसको हम बोलते हैं परमानेंट स्टेटमेंट, कश्मीर कश्मीर एंड कश्मीर। कैसे देखते हैं सर, ये भिखारी मुल्क भारत के बगी सामने बड़ी मुश्किल से इनको एक प्रधानमंत्री मिला है जिसको वो इलेक्टेड प्रधानमंत्री बोल रहे हैं, और उसने कश्मीर का राग गाना शुरू कर दिया। इज इट फॉर पब्लिक कंजम्पशन? आर दे सीरियस? और इज इट टू गिव अ मैसेज टू भारत, क्योंकि हमारे यहां पर भी इलेक्शंस होने वाले हैं। हाँ बिल्कुल, देखो सुमित, सच्चाई ये है, पूरा वर्ल्ड जानता है कि ये जो इलेक्शन फ्रॉड थे ये फेयर एंड फ्री नहीं थे। और आज की तारीख में पाकिस्तान में सबसे मोस्ट पॉपुलर लीडर जो है वो इमरान खान है। और उसको जो जेल में डाला हुआ है आर्मी ने, डीप स्टेट ने। पाकिस्तान में इलेक्शन का रिजल्ट वही होता है जो पाकिस्तान की आर्मी चाहती है। ये सच्चाई है, हर देश के पास आर्मी है, पर अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में आर्मी के पास देश है। तो इस बार जो पिछली बार वही फायदा इमरान खान की पार्टी को था, इस बार वो पीएमएलएन को। मगर ये भी सच्चाई है कि इसके बावजूद कि फौज ने बहुत एक प्रकार से मदद की पीएमएलएन की, फिर भी जो पीटीआई जिसको एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तरीके से लड़े, क्योंकि उनको जो इलेक्शन सिंबल था वो भी इलेक्शन कमिश्नर ने उनसे छीन लिया था, जो बैट का। उसके बावजूद सबसे ज्यादा बड़ी पार्टी बन के जो पीटीआई के इंडिपेंडेंट कैंडिडेट आए, क्योंकि अब उन्होंने इंडिपेंडेंट कैंडिडेट को आपकी जो रिजर्व सीट का प्रोपोर्शनल शेयर नहीं मिल सकता, तो इन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ मिल गए थे। मगर ये भी सच्चाई है, जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मिलने के बावजूद भी इनको जो रिजर्व सीट है 60 वुमेन और 10 नॉन मुस्लिम को वो नहीं दी गई। तो मैं उसमें यही कहने बताने की कोशिश कर रहा था कि सबको पता है ये इलेक्शन बहुत ही फार थे, फ्रॉड थे, और इसमें एक प्रकार लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं था। और क्योंकि पीटीआई की सबसे ज्यादा कैंडिडेट जीत के आए थे, उनको मौका मिलना चाहिए था, इसके अनुसार भी वो नहीं दिया गया। और जो पीएमएलएन है, शहबाज शरीफ, ये जो 8 पार्टियों के साथ मिलके एक प्रकार से इन्होंने गवर्नमेंट बनाने की सोची है, और वो जो प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट में जीते हैं क्योंकि इनके साथ ये है। मगर ये आपको समझना पड़ेगा, ये सब जो पीपीपी है, पीएमएलएन है और एमक्यूएम है और बाकी कुछ छोटी पार्टियां हैं, ये सब अपना अपना उल्लू सीधा कर रहे हैं। देश के बारे में इनको कुछ नहीं किसी को। क्योंकि अगर आप देखें कि जो पीपीपी है वो जानबूझ के अब पार्टी वैसे तो वो सपोर्ट करना चाहती है गवर्नमेंट को, मगर वो गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं बनने चाहती, ये सुनने में आया है। और वो चाहती है कि जो प्रेसिडेंट है वो पीपीपी का बने, आसिफ जरदारी, और जो 4 गवर्नर हैं प्रोविंस के उनमें से 2 मिले। और इसी प्रकार से डिप्टी स्पीकर या स्पीकर में से जो बातचीत हुई है, और उसके सेनेट जो है चेयरमैन सेनेट के और डिप्टी चेयरमैन, उनका भी आपस में इनका मेल जोल हुआ है, पीपीपी और पीएमएल। कहने का मतलब यह है, आज की तारीख में ये गवर्नमेंट जो बनी है ये बिल्कुल अनस्टेबल है, अनपॉपुलर है, और ये ज्यादा देर टिकेगी नहीं। और इसकी वजह बहुत है, क्योंकि एक तो इकोनॉमिक क्राइसिस इतना बड़ा है पाकिस्तान में कि वो अब रिजॉल्व होने वाला नहीं इतनी आसानी से। दूसरा, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी तो है ही, क्योंकि कोई पीपीपी उस तरफ खींचेगा, पीएमएलएन इस तरफ खींचेगा, एमक्यूएम और तरफ खींचेगा। और सच्चाई ये है कि जो पाकिस्तान की आर्मी जो अभी तक पीछे बिहाइंड द सीन रोल प्ले करती थी, आज उसका वजूद में कम हो गया। आज जो अवाम है वो बहुत सक्रिय हो गया है। जिस प्रकार से कमेंट पास कर रहे हैं अवाम, वो ये जब इमरान खान तो जेल में है, मगर जिस प्रकार से शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ जो पार्लियामेंट में थे, तो उनको लोग जो पार्लियामेंट्री नहीं शोर जोर जोर से चला रहे थे, वोट चोर वोट चोर। तो सच्चाई है कि आज इस गवर्नमेंट का वजूद कुछ नहीं है, प्राइम मिनिस्टर का कोई वजूद नहीं। सबको पता है ये तो
इलेक्टेड तो है नहीं, इसको सिलेक्ट किया है फौज ने और इसको जबरदस्ती ठोका गया है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, क्या ये अब इकोनॉमिक क्राइसिस से बाहर निकाल पाएगा? क्योंकि इकोनॉमिक क्राइसिस अगर मैं आपको बताना, अपने व्यूअर्स को बताएं, पता होना चाहिए कि 100 से बिलियन डॉलर से ज्यादा इनका कर्जा चढ़ा हुआ है और इनका जो फॉरेन रिजर्व है घट के अभी 4.1 बिलियन डॉलर रह गया, जो 20 से 25 दिन का ही इंपोर्ट देख सकता है। इनका जो इन्फ्लेशन रेट 40% से ज्यादा फूड के मामले में स्पेशली, और इसी प्रकार से इनका रुपी जो है घट, जो 77% गिरा है पिछले साल, एक साल में, और आज 300 रुपए से ज्यादा एक डॉलर का है। इनका जो एक टेक्सटाइल इंडस्ट्री जिसमें थोड़ा बहुत एक्सपोर्ट होता है वो भी ठप पड़ी है, इंपोर्ट बढ़ते जा रहे, इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही। तो सच्चाई है, इकोनॉमिकली इतना क्राइसिस है, अभी इनको 3 से 5 बिलियन डॉलर और लेना है, क्योंकि 3 बिलियन डॉलर इनको मिला था, वो भी काइंड कर्सी अमेरिका ने दिलाया था क्योंकि आईएमएफ पे उसका होल्ड है। अब ये फिर ट्राई करेंगे क्योंकि इनको 4 बिलियन डॉलर देना है इंटरेस्ट ही, अगर वो नहीं देंगे तो डिफॉल्ट हो जाएंगे, और जून तक इनको 25 बिलियन डॉलर देना, वो पैसा तो इनके पास है नहीं। मगर अगर वो 3 से 5 बिलियन डॉलर का जो पैसा है, जो अब अप्रोक्सीमेटली 4 से 5 बिलियन डॉलर ये लेना चाहते हैं आईएमएफ से, उसको वो पैसा तो देंगे नहीं, क्योंकि वो कहेंगे आप पहले अपने टैक्सेस को रिस्ट्रक्चर करें, सब्सिडीज कम करें गैस, ऑयल, पेट्रोल पे, और आप अपना आर्मी को भी दायरे में लाएं टैक्स के, जो कि फौजी फाउंडेशन एक पैरेलल इकोनॉमी चलाता है, करीब करीब 111 बिलियन डॉलर की इकोनॉमी है उसकी, रियल एस्टेट से लेके बैंक और टूथपेस्ट से लेके सीमेंट, सब कुछ पाकिस्तान की फौज चलाती, जिसको फौजी फाउंडेशन और बाकी हैं। तो एक पैरेलल इकोनॉमी ने डुबो दिया पूरे पाकिस्तान को, कंपटीशन नहीं करने देते, वो टैक्सेस खुद देते नहीं। तो सच्चाई यह है कि ये पूरा रंग रूप आप देखें तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान की हालात इतनी खराब है, टूटने के कगार में, एक सिविल वार जैसी सिचुएशन पैदा हो सकती है आने वाले समय में, अगर इकोनॉमिक क्राइसिस को नहीं सॉर्ट आउट किया। तो इसके जिस प्रकार से खैबर पख्तूनख्वा में खबरें मिल रही हैं, लोग सड़कों पर हैं, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी फ्रीडम स्ट्रगल कर रही है बलूचिस्तान में, उधर सिंध में भी लोग बहुत नाराज हैं, पंजाब के अलावा और कहीं कोई लोग कुछ नहीं है। पीओजे के में लोग जो है सड़कों पे बैठे हैं, पुंछ जाने की बात कर रहे हैं कि हम पुंछ से आटा खरीदेंगे, हम ये रास्ता खोलो, और ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। और इसी प्रकार से जो गिलगित पाकिस्तान में जो सिया पॉपुलेशन है, जो अपने आप को सेकंड क्लास सिटीजन मानती है कि हमें माना जाता है, वो कहते हैं कि स्कार्दू से कारगिल का रास्ता खोलो, हम भारत में मिलना चाहते हैं। अगर आप ये पूरा सिनेरियो देखो पाकिस्तान का, तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि ऐसा लगता है पाकिस्तान का बचना मुश्किल है। तो इसको मद्देनजर रखते हुए, क्योंकि शहबाज शरीफ को पता है उनकी कोई मॉरल ग्राउंड नहीं है प्राइम मिनिस्टर बनने का, उनको आज पहले जो पिछली बार जो बने थे वो 16 महीने के लिए, अप्रैल 2022 से लेके अगस्त 2023 तक जो एक प्रकार पीडीएम था, वो उस समय डेमोक्रेटिक मूवमेंट थी, जो पॉलिटिकल डेमोक्रेटिक मूवमेंट, उसमें फिर भी कुछ ठीक था। इस बार तो हर कोई आदमी कह रहा है कि ये बहुत ही अंधेरा हो रहा है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, जिस प्रकार से शहबाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है। तो अब उन्होंने सोचा कि कुछ एक ऐसा करें, क्या वो सेल्फ गोल है या जानबूझ के ये स्ट्रेटेजी मारी है कि कश्मीर का इश्यू लेके आओ, और जिससे एक प्रकार पूरे पब्लिक का जो ध्यान है वो बट जाए, और ये दिखाएं कि भाई जो शहबाज शरीफ है वो बहुत बड़े लीडर हैं, वो कश्मीर को नहीं भूले हैं और कश्मीर के बारे में अभी भी सोचते हैं। तो उन्होंने जिस प्रकार से पार्लियामेंट के अंदर बोला आफ्टर ही वाज इलेक्टेड एज अ प्राइम मिनिस्टर कि पैलेस्टाइन और कश्मीर जैसे इशू को हम पार्लियामेंट में रेजोल्यूशन पास करें, फ्रीडम ऑफ कश्मीर। हाँ, फ्रीडम तो चाहिए कश्मीर को, इसमें कोई शक नहीं, मगर उस कश्मीर को चाहिए जो पाकिस्तान ने इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है, वो भारत का हिस्सा है, वो भारत में आना चाहिए। वो पीओजे के और गिलगित बाल्टिस्तान जो पाकिस्तान ने 75 साल से अपने अंदर एक प्रकार से जोरों से रखा हुआ है, इलीगली रखा है, आज वहां से आवाज आ रही है, उसको फ्रीडम चाहिए, वो भारत में मिलना चाहता है। तो ये जो शहबाज शरीफ है, ये ही प्लेइंग टू द गैलरी, वो ये चाहते हैं कि वो अवाम उसको बोले कि भाई बहुत बड़ा लीडर है, इसने बोला।
उसको यह पता होना चाहिए कि आप पहले ही खोखले हैं, और भारत के साथ इस तरीके से बात करके मुझे तो लगता है बहुत मूर्खता की उन्होंने, एक सेल्फ गोल किया है। मगर सच्चाई है, पाकिस्तान बदल नहीं सकता। पाकिस्तान की जो आर्मी है, वो उसका जो एंटी इंडिया स्टांस है, मुझे लगता नहीं कि वो बदलेगा, और जो वो बोल रहे हैं वो पाकिस्तान की आर्मी कहलाती। मगर ये सच्चाई है कि इसके बावजूद अगर आप देखें, जब इमरान खान तो जेल में हैं और शहबाज शरीफ जब अब प्राइम मिनिस्टर बने हैं, इसको किसी ने कांग्रेचुलेट नहीं किया। चंद एक कंट्रीज हैं, और भारत के जो प्राइम मिनिस्टर मोदी है, उन्होंने एक सेंटेंस लिखा है, कोई ज्यादा नहीं, ये एक प्रकार से उसकी तरफ कोई ध्यान ही नहीं दिया। उसकी वजह है, क्योंकि उसकी हम्म। वजह यह है, जिस प्रकार से उन्होंने कश्मीर का इशू लेके आया अपनी बेवकूफी से, उसने अपने जो छोटे मोटे रिलेशन बढ़ भी सकते थे वो भी खराब कर। मुझे लगता हम्म। है आज की तारीख में पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल आइसोलेट हो गया है। अब वो कैसे बचेगा, इकोनॉमिक क्राइसिस से कैसे निकलेगा, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। मगर मुझे लगता बहुत बुरा समय है अभी पाकिस्तान का, और गलती पे गलती करते जा रहे हैं। जिस प्रकार से उसने एक सेल्फ गोल किया, या कहो कि उसकी सोची समझी साजिश, जो कि एक प्रकार फेल हो जाएगी, जो वो बाउंस बैक करेगी, ये एक मुझे लगता बहुत ही गलत मूव था। और ये इसका इनको एक प्रकार से आने वाले समय में बहुत ज्यादा कष्ट होने वाला है, सुमित। सर, मुझे एक चीज बताइए, हमने पहले भी देखा कि जब जब पाकिस्तान ने बेवकूफों वाली हरकतें करी हैं, भारत ने कोई भी रिएक्शन नहीं दिया। बट बिल्कुल। हमने काम किया कि इन्हें आइसोलेट करवाया पूरे दुनिया में, कि बहुत। इनको एक्सपोज किया कि ये सिर्फ टेररिज्म का अड्डा है। आपको लगता है कि अभी भी मोदी जी सिर्फ आइसोलेशन की तरफ जाएंगे, या आईएमएफ से जो ये भीख मांगने जाएंगे उसे रुकवाएंगे? पहले भी हमने 10-12 महीने इनको रोक के रखा, पैसे नहीं आने दिए, जब तक कि इनको जो लिस्ट दी गई थी कि ये सारे एंटी इंडिया लोग हैं, इन्हें आप निपटाइए, जिनको अज्ञात वीरों ने खत्म भी किया। जब वो अज्ञात वीरों की लिस्ट जो जो लिस्ट थी, अज्ञात वीरों ने खत्म करनी शुरू करी, तो पैसे मिले। आपको लगता है कि इस बार कुछ और बड़ा भी मोदी जी कर सकते हैं? हाँ, देखो सच्चाई ये है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी हरदम चाहते थे कि अच्छे रिलेशन हो। क्योंकि अगर आप हम्म। देखें, जब उन्होंने 2014 में अपना प्राइम मिनिस्टर की ओथ ली थी, तो उसने सार्क के सभी लीडर को बुलाया था, नवाज शरीफ आए थे। और यही नहीं, उसके बाद वो बिना बुलाए वो चले गए थे पाकिस्तान में। नवाज शरीफ की रिश्तेदार की कोई शादी थी, कोई फंक्शन था, इसी एम के लिए कि हम पाकिस्तान से अच्छे रिलेशन करें। एक बहुत अच्छी इंटेंशन थी, मगर पाकिस्तान जैसा देश सुधर नहीं सकता। वो कुत्ते की पूंछ की तरह है, कितने 14 साल सीधी करने की कोशिश करो। उन्होंने उसके बाद पठानकोट किया, उसके बाद उड़ी किया। अब भारत ने एक समझ गया कि पाकिस्तान को आइसोलेट करो, पाकिस्तान से बात करने की जरूरत नहीं है। पाकिस्तान का कोई ऐसा जो ओहदा नहीं है भारत के सामने। कहाँ भारत और कहाँ पाकिस्तान। पाकिस्तान इज नॉट अ पोटेंशियल एडवर्सरी, इट इज ओनली इरिटेट। पोटेंशियल एडवर्सरी इज ओनली चाइना। तो इसलिए इसकी तरफ ज्यादा ध्यान नहीं। और अगर आतंकवाद और क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म नहीं बंद करेगा, तो इसकी तरफ देखो भी मत, बात मत। मगर इसको पनिश करो, इसको आइसोलेट करो। आपने बहुत अच्छा बोला। आईएमएफ का जो है, हम बोलते नहीं, प्राइम मिनिस्टर मोदी बोलते नहीं, ये गवर्नमेंट बोलती नहीं पर करती है। लेस हम्म। ऑफ गवर्नमेंट, मोर ऑफ अ गवर्नेंस। और इसी प्रकार से इंटरनेशनल रिलेशन में जो दबदबा भारत का है, वो काबिल तारीफ है। आपने बहुत अच्छा बताया कि आईएमएफ ने लोन काफी देर तक डिले रखा, जब तक इनके जो आतंकवादी जो इन्होंने पाले हुए थे, जो 12 से 15 इन्होंने खत्म किए, और जिसका वो उंगली किसी तरफ और उठा रहे थे, वो इनको करने पड़े, क्योंकि पाकिस्तान को बताएगा आपको आईएमएफ लोन नहीं देगा। और ये सच्चाई है। 100 में से जो 80 सबसे बड़े आतंकवादी हैं, वो या तो पाकिस्तान में हैं या पाकिस्तान में उनकी रूट्स हैं, इसमें कोई शक नहीं। हम्म। तो ये हम्म। सच्चाई है। भारत का अब बहुत बड़ा ओहदा है। भारत आज 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी, 3rd लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने वाला है, 4th लार्जेस्ट मिलिट्री पावर है। आज भारत के जो रिलेशनशिप हैं, वो यूरोप में भी अच्छे हैं, अमेरिका भी से अच्छे, रूस से भी अच्छे, आपके जो मुस्लिम वर्ल्ड है मिडिल ईस्ट में उससे भी अच्छे, आपका जो इजराइल है उससे भी अच्छे। तो ऐसे में भारत बड़ा प्रेशर डाल सकता है, और भारत उसको
दूध का दूध और पानी की पानी, और ये बहुत मुश्किल पड़ने वाली है पाकिस्तान को। पाकिस्तान जो मूर्खता कर रहा है उसको समझ नहीं आ रहा कि आज भारत का कद कहां पहुंच गया, और ये सब कुछ प्राइम मिनिस्टर मोदी का कद कहां है। ही द टॉलेस्ट लीडर इन द वर्ल्ड। तो ये सच्चाई है कि पाकिस्तान अगर ऐसी बेवकूफी हरकतें करता रहा तो इनको लोन जो मिलने वाले के चांसेस भी थे वो नहीं। और मैं बता रहा हूँ पिछली बार भी लोन बड़ी मुश्किल से अमेरिका ने दिया, क्योंकि अमेरिका अभी भी सोचता है अगर उसको अफगानिस्तान पे कंट्रोल रखना है तो वो अभी भी फ्रंट लाइन स्टेट का इस्तेमाल करता पाकिस्तान का। उसकी दो वजह है, एक तो उसको पता है कि अफगानिस्तान के अंदर जो तालिबान गवर्नमेंट है वो कुछ भी कर सकती है, इसलिए उस पर अगर कंट्रोल रखना है तो उसको बेसिस चाहिए पाकिस्तान में। जो अल जवाहिरी को मारा गया था काबुल में, वहां से जो ड्रोन उड़े थे वो भी पाकिस्तान से उड़े थे, बलूचिस्तान से, और पाकिस्तान के पास बेसिस है क्योंकि फ्रंट लाइन स्टेट है। और दूसरा जो पाकिस्तान का डर रहता है अमेरिका को, किसके न्यूक्लियर हथियार। वो उनको लगता है कि अगर जिस प्रकार से पाकिस्तान अभी जा रहा है कि इकोनॉमिक क्राइसिस, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, सिविल वार जैसी सिचुएशन, कहीं आतंकवादियों के हाथ में इनके न्यूक्लियर वेपन पड़ गए तो उससे क्या होगा। तो ये डर दो सताते हैं पाकिस्तान के बारे में अमेरिका को, इसलिए कहीं ना कहीं अमेरिका फिर भी उसको हेल्प कर देता है। तो ये सच्चाई है। नहीं तो आईएमएफ ने पिछली बार बिल्कुल लोन नहीं देना था, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फंडिंग में तो कुछ किया नहीं इन्होंने। आतंकवादी अब पाले हुए हैं, सबको पता है। हाफिज सईद, मसूद अजहर, सैयद सलाउद्दीन, आप नाम लो, वो वहां पर बैठा हुआ है। तो इसको देखते हुए जो आईएमएफ लोन देने वाला नहीं था, ये सब अमेरिका ने किया था, और अमेरिका शायद ये कर दे। मगर भारत का जो दर्जा बहुत ऊंचा होगा। भारत जो यूरोपियन कंट्री को इन्फ्लुएंस कर सकता है, जिस प्रकार से आपका फ्रांस है, यूके है, जर्मनी है, इटली है, वो सुनते हैं भारत की बात। वो आज की तारीख में पूरा वर्ल्ड सुनता है जो भारत कहता है। तो इसलिए इसका इम्पैक्ट तो पक्का होगा। और अगर इसने ये मूर्खता की, शहबाज शरीफ ने जो कश्मीर का इशू लेकर आया, जो कोई इशू नहीं है, हाँ इशू है, आवाज आ रही है पाकिस्तान पीओजे के से हाथ कि लोग भारत में मिलना चाहते हैं। उसकी वजह हम नहीं है, उसकी वजह है कि भारत की डेवलपमेंट, क्योंकि उनको दिखा है कि भारत के अंदर जो डेवलपमेंट हो रही है हमारे जम्मू कश्मीर में 75 साल में, जो स्पेशली जब से आर्टिकल 370 और 35 से एब्रोगेट हुआ है, वहां पर अमन शांति का दौर है, टूरिज्म रिकॉर्ड टाइम हुआ है, सड़कों का जाल बिछ गया है, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल पंचायत इलेक्शन से ग्रास रूट लेवल पे डेमोक्रेसी आई है, आईएम, मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज, और आपका एक प्रकार से नॉर्मल जो स्कूल्स हैं वो बहुत बढ़ के हैं। और सच्चाई यह है, रेडिकलाइजेशन थोड़ा सा साउथ कश्मीर में है, मगर इसके अलावा आप देखें पत्थरबाजी घटनाएं एक भी नहीं है। सऊदी अरेबिया, यूएई जो है वो $500 मिलियन इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो यह सारा माहौल देख के पाकिस्तान में जो लोग थे वो कहते हैं कि यार हमारे को तो पाकिस्तान मूर्ख बनाता रहा, झूठ बोलता रहा, ये भारत में तो लोग इतने खुश हैं। अब वो कहते हैं हमारे पास ना पानी, ना बिजली, ना आटा, ना उनको पे मिली है, ना पेंशन मिली है 1 साल से। उनकी जो मेन नदी थी नीलम नदी, उसका मुंह मोड़ के इन्होंने पंजाब की तरफ कर दिया। मंगला डैम में बिजली पैदा होती है 77 पैसे पर यूनिट, और वो पहले पंजाब में जाती है और फिर आती है जो पीओजे के में 84 रुपए पर यूनिट। इतना फर्क है। तो सच्चाई है, वो कहते हैं कि ये जो है हमें भी ले डूबेंगे सैया, ये भारत का हिस्सा थे, हम भारत में मिलना चाहिए। आज आवाज वहां से आ रही है, मगर वो आवाज है हमारे से इशारा होगा, और ये मुझे लगता है आने वाले समय में ये तो होके रहेगा कि क्योंकि ये भारत की जो गवर्नमेंट है अभी वो बहुत डायनामिक है, ये इसमें कोई शक नहीं है। तो जिस प्रकार से अब कश्मीर भारत के उन स्टेटों में आ जाएगा जो कि मोस्ट डेवलप्ड है, तो ऐसे में पीओजे के और गिलगिट का पाकिस्तान से हटना और भारत के अंदर मिलना एक बहुत स्वाभाविक है सुमित, आने वाले टाइम। सर आपने बोला कि हमारी गवर्नमेंट बड़ी डायनामिक है, सर आपसे कम डायनामिक है, आप भी बहुत डायनामिक है। जैसे आप एक्सप्लेन करते हैं मजा आ जाता है। लेकिन सर एक चीज में देखिए कि आज मैं पाकिस्तानी चैनल के लोगों के मैं कुछ कमेंट्स सुन रहा था कि ये मोदी साहब ने भी गुड विशेस दी हैं, जो भी दिया है। सर एक लाइन का ट्वीट है, मुझे लगता है एक लाइन का भी नहीं है, आधे लाइन का ही ट्वीट है,
और उसके ऊपर भंगड़े पड़ रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, और भारतीय मीडिया भी इसको बड़ा बड़ा चढ़ाकर दिखा रहा है। आप इस लाइन को कैसे देखते हैं? देखो, मैंने बताया आपको, एक बहुत टॉल लीडर है जो प्राइम मिनिस्टर मोदी। आज वो वर्ल्ड के सबसे बड़े लीडर के रूप में आए, तो वो कोई ऐसा अनडिप्लोमेटिक काम नहीं करेंगे। एक हमारे पड़ोस के अंदर वहां पर प्राइम मिनिस्टर बने हैं, तो उनको कांग्रेचुलेट करना तो जिम्मेवारी बनती है, वो किया इसमें। मगर जिस हिसाब से करना चाहिए था, जिस हिसाब से वाम से होता, वो नहीं किया। उसकी वजह है पाकिस्तान के जो शहबाज शरीफ हैं, उन्होंने पैरों पे कुहाड़ी मारी है। जिस प्रकार से कश्मीर का इशू उन्होंने पार्लियामेंट पे रेज किया अपनी में, और तो आप समझते हैं कि प्राइम मिनिस्टर मोदी उसके लिए बहुत बड़ी बड़ी बात लिखेंगे। जबकि आज गौहर खान, जो कि पीटीआई का और है, और ऑपोजिशन का लीडर है, उसने कितना बोला भारत के बारे में, कितना बोला प्राइम मिनिस्टर मोदी की भाई भारत कहां से कहां पहुंच गया, किस प्रकार से वहां इकोनॉमी डेवलपमेंट हो रही। ये सच्चाई है कि जो भारत के प्रधानमंत्री करते हैं वो बहुत बड़े टॉल लीडर हैं, वो इनकी चीजों में नहीं। अब वो हमारा जो कद है पाकिस्तान से बहुत आगे चला गया है। अब ये हमें कंपेयर नहीं करना चाहिए पाकिस्तान से। हमारा कंपैरिजन अगर किसी देश के साथ है तो चीन के साथ है, हम उसकी तरफ ध्यान देते हैं। क्योंकि पाकिस्तान की इकोनॉमी देखें आप, एक जो उसकी पूरी जीडीपी है, उससे ज्यादा जीडीपी तो हमारे टाटा की है। देखो आप कहां से कमाए, और उनका जो डेट और जीडीपी रेशियो है, उसमें डेट इज मच मोर देन जीडीपी। और पाकिस्तान की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ये बार बार लोग बता रहे हैं कि क्यों टूटेगा, जितना वो कमाते हैं उससे 30% ज्यादा वो खाते खर्च करते हैं। तो ऐसे कौन देश है जो सरवाइव कर पाएगा। पाकिस्तान से बांग्लादेश निकला था 1971 में, तो आज वो जो है कहां से कहां पहुंच गया। तो ये सच्चाई है, पाकिस्तान इज ऑन अ डिस्ट्रक्टिव मोड। पाकिस्तान अपने आप को खुद बर्बाद कर देगा, और पाकिस्तान सुधर नहीं रहा। पाकिस्तान डेट पे डेट ली जा रहा है कि ये लोन अगले लोन को निकालने के लिए कर दो, उससे अगला लोन। उसने बोला भाई आपने इतना लोन ले लिया, डेट होगा, इसको देगा कौन? कहता वो देखेंगे कौन देगा, अभी तो हमारा टाइम है लेने का। सो आगे की कोई नहीं सोचता। पाकिस्तान की जो विजनरी थिंकिंग नहीं है। जिस प्रकार से प्राइम मिनिस्टर मोदी ने रोड मैप बनाया 2047 तक, कि भारत एक डेवलप्ड कंट्री बन जाएगा 2047 तक, और उससे पहले रोड मैप बनाए हैं कि भाई 2030 में क्या होगा, 2035 में, 40 में, 47 में। ये भारत है, और ये एक भूखा नंगा देश पाकिस्तान, जिसको ये नहीं पता अगले 6 महीने में वो सरवाइव करेगा नहीं करेगा। वो लोन पे लोन लेता है, एक डेट को पूरा करने के लिए लोन लेता है, फिर दूसरा लोन दूसरे डेट को पूरा करने के लिए करता। तो ये है सच्चाई, यह है कि भारत इसके ऊपर कोई भी ध्यान नहीं देता। भारत ने ये बता दिया वर्ल्ड को कि आज की तारीख में एक फेल स्टेट है जिसका नाम पाकिस्तान है, एक टेररिस्ट का हब सेंटर है, जिसके साथ किसी देश के रिलेशन अच्छे नहीं। वो भारत के साथ ही नहीं, अफगानिस्तान के साथ आप देखो, डूरन लाइन नहीं मानता। वहां पर वो जो पश्तून है वो कहते हैं अफगानिस्तान में मिलना चाहते हैं, और अफगानिस्तान बार बार ये कह रहा है तालिबान कि इन्होंने जो अपने से रिफ्यूजी भेजे जबरदस्ती, उनके साथ आतंकवादी भेजे हैं। और ईरान क्या कर रहा है कि सुन्नी मिलिटेंट जो है ये पाकिस्तान ईरान के अंदर भेजता है, और भारत में सबको पता लश्कर तौबा और जैसे मोहम्मद जैसे वो। तो पाकिस्तान एक आतंकवाद की फैक्ट्री है, एक फेल्ड स्टेट है। तो पाकिस्तान का कोई वजूद नहीं रहने वाला। पाकिस्तान एक सेल्फ डिस्ट्रक्टिव मोड पे है, और जिस प्रकार से दुख की बात यह है कि वो हमारा पड़ोसी, इसके अलावा हम्म। भारत और कुछ नहीं कर सकता। मगर भारत एक बहुत ही डायनेमिक देश है। भारत एक फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, थर्ड बनेगा। इसलिए जो प्राइम मिनिस्टर ने एज अ टॉल स्टेट्समैन ऑफ द वर्ल्ड, उन्होंने उनको कांग्रेचुलेट किया, मगर दिल से नहीं जितना कर सकते थे। कहना मगर चाहिए। ऐसे ऐसे देश के लिए जो कि आज की तारीख में भी कश्मीर का इशू लाता है, और जिसको पता है कि आज कश्मीर जो ऑक्यूपाइड कश्मीर है पीओजे के, वहां क्या हालात है। लोग अब वो कह रहे हैं हमें मूर्ख नहीं बना पाओगे। हमको पता लग गया कि आपने 75 साल मूर्ख बना लिया वहां पर बातें कर करके। अब हमारा सोशल मीडिया के थ्रू हमको पता लग रहा है कि भारत के अंदर कहां कितनी प्रोग्रेस हुई। तो ये सच्चाई है सुमित। ये
ज्यादा देर पाकिस्तान रुक नहीं पाएगा, सिविल वार की तरफ जाएगा। ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, इकोनॉमिक क्राइसिस, टेररिज्म का बढ़ना, ये दुख की बात है कि पाकिस्तान जो है हमारा एक नेबर है, मगर सेल्फ डिस्ट्रक्शन की तरफ बढ़ता जा रहा है। सुमित, सर मैं आपको दो चीजें बताता हूँ अभी, फाइंड आउट करते हैं इसको। एक तो ये है कि अश्विनी वैष्णव जी जो हमारे रेलवे मिनिस्टर भी हैं, मेरी उनसे बात हो रही थी एक बार, तो उन्होंने बोला कि जो डिफरेंस है हमारी गवर्नमेंट में वो ये है कि जब मैं यहाँ पे मंत्री बना तो मैं 10 साल का एक प्लान लेकर गया मोदी जी के पास कि सर मेरा 10 साल का प्लान है, और मोदी जी ने उठा के मेरे मुंह पे मांगा कि भाई मुझे 50 साल का प्लान चाहिए, 10 साल का प्लान तो मेरा क्लर्क भी बुला लेगा, तो तुम्हारी जरूरत क्या है मुझे। आप देखिए विजन क्या है, अगले 50 साल में मुझे भारत को क्या देना है, मुझे आज प्लान चाहिए। और दूसरी तरफ यही है कि जब मैं भारत में अभी चाइना से भारत आया हूं तो मेरा 2 दिन का स्टॉप ओवर था, बांग्लादेश में कुछ काम था मुझे। तो बांग्लादेशियों से मैंने पूछा कि भाई आप इंडिपेंडेंट होने के बाद हाउ डू यू फील, तो वो कह रहे हैं कि हमें पहली बार सांस ले रहे हैं अंडर फ्रीडम। दैट मीन्स अपने आप को घुटन महसूस कर रहे थे। जो आपने बात करी कि जो पीओजेके है वहां पे जो लोग घुटन में रह रहे हैं, वो चीज मैंने बांग्लादेशियों के अंदर देखी है। तो दैट मीन्स कि जैसे बांग्लादेश अलग हुआ वैसे ही पीओजेके लोग भी अलग होने वाले हैं। और लास्टली आपने बहुत ही अच्छी तरीके से एक लाइन में खत्म कर दिया कि पाकिस्तान का क्या होगा। शहबाज शरीफ ने जो ये बोला है उसका रीजन क्या है, उसका रीजन है एक कुत्ते की पूंछ है, ये कभी सीधी नहीं हो सकती। इसी बिल्कुल में बिल्कुल। आपने सारा कुछ आपने एक्सप्लेन कर दिया। सर बहुत बढ़िया डिस्कशन रहा, थैंक यू सो मच। और उम्मीद है कि मोदी जी इस बार परमानेंट इलाज इस कुत्ते की पूंछ का कर देंगे, क्योंकि मोदी जी ने बोला है मैं कट दे चुका हूं, अब मैं कट देने में विश्वास नहीं करूंगा, अब पूंछ ही काट दूंगा। तो देखते हैं ये पूंछ कब कटेगी, और पूंछ का नाम है पीओजेके। सर बिल्कुल, थैंक यू सो मच, थैंक एंड यू अगली सुमित, बार फिर एंड डिस्कस विश यू ऑल द करेंगे। बेस्ट। जय हिंद सर। जय हिंद सुमित। Hi there. If you liked the video, please don't forget to smash the like button, subscribe to our channel, and activate the bell icon so that you receive all notifications whenever we upload a new video. Thanks for watching.